रेगल्टॉस क्लच गॉड मुझे दिख रहे हैं, वाइपर मुझे दिख नहीं रहा। वहां पे 7वें नंबर पे RRQ एलिमिनेट होते हुए हम आ चुके हैं। 6 टीम 19 प्लेयर्स, सोल यहाँ पे 2 किल, टीम कैसो 4 किल, BTR 5, यूनिक 4, ARW 2 और C9 2। यहाँ पे टीम कैसो के तीनों प्लेयर्स मार्को, एक्सेल और आयला होल्ड कर रहे हैं। क्लच गॉड वहां पे अकेले अपना कमान संभाल रहा है। वाइपर यहाँ पे स्मोक्स करते हुए खुद को सिक्योर करना चाहेंगे। एंड वहां पे मीनवाइल ARW के क्रेजी गोई ने जक्सी को कार बस में फिनिश ऑफ किया। यहाँ पर BTR के लिए दिक्कतें बढ़ चुकी थी, बट देन ऑन द अदर हैंड मैकॉय ने वहां पर एक और प्ले डाउन किया। ARW फाइट लेने के लिए पूरा तैयार हो चुकी है। BTR जो कि वीकेंडी के अंदर अनकंटेस्टेड रहते हैं, उनके सामने कोई और टीम नहीं आ पाती, वो दिक्कतों में आ चुकी है। क्लच गॉड आप देख सकते हो टीबीबी ले रहे हैं, बिकॉज TQ की स्क्वाड आगे आना चाहती है। क्लच गॉड का टीबीबी का गेम प्ले एंड इसके बाद देखना पड़ेगा कौन सी टीम स्ट्रांग होती है। यस, यहाँ पे सोल की टीम बहुत ही प्यारे तरीके से होल्ड कर रही है। इन लोग सबसे सिक्योर स्पॉट में, इनके चारों प्लेयर्स वहां पे लापिस ने नेट से 2 प्लेयर्स के BTR को नॉक किया। पे मैकबॉय अकेला बचा है। 3v1 सिचुएशन है BTR के मैकबॉय के लिए। यहाँ पे क्या लैपिस उनको पहले फिनिश ऑफ करना चाहेंगे। 17 प्लेयर्स अभी बचे हैं। 6 टीम्स मतलब एवरेज में हर टीम के पास 1.9 प्लेयर्स, मतलब 2 प्लेयर ऑलमोस्ट 3 प्लेयर ऑलमोस्ट हर टीम के पास है। 2 पॉइंट उसके ऊपर का एवरेज है। यहाँ पे BTR की टीम एलिमिनेट होते हुए हम आ चुके हैं टॉप 5 में। सोल 4 मैन के साथ सर्वाइव करी है। टीम कैसो 4 बंदों के साथ सर्वाइव कर रहा है। यूनिक की टीम 3 मैन 4v4v 3v3v1 का सिचुएशन है। यहाँ पे टीम कैसो पुश करेगी सोल के ऊपर। वहां पे यूनिक के रॉज ने नॉक किया ARW के लैपिस को, यूनिक के याशा ने नॉक किया, क्रेजी गोई ने नॉक किया याशा को। ट्रेड काफी अच्छा चल रहा है। सोल वर्सेस टीम कैसो बहुत जल्द हमें देखने को मिलेगा। क्लच गॉड को पता है टीम कैसो के प्लेयर्स वहां पे होल्ड कर रहे हैं। क्लच गॉड यहाँ पे फाइट लेना चाहेगा, बट आई गेस यहाँ पे थोड़ा सा माहौल इंटेंस हो गया टीम कैसो के लिए। क्लच गॉड यहाँ पे हिट्स ले रहे हैं पीछे से। रेगल्टॉस अगर आके पूरी स्क्वाड वाइप कर देता है, क्योंकि बहुत ही प्यारा अपॉर्चुनिटी है। उसके बाद बाकी के जो 2 टीम है उन लोग ऑलरेडी एक दूसरे से भिड़े हुए हैं। यूनिक के रोज यहाँ पे प्रोन्ड है एंड यहाँ पे C9 पायरा ने उनको पिक ऑफ किया। C9 पायरा अपनी टीम के लिए अकेले बचे हैं। यहाँ पे यूनिक थर्ड पार्टी हो रही है। टीम कैसो वर्सेस सोल, सबकी नजरें इस पे है। मेरी नजर इस पे है, ओशन तेरा नजर इस पे है। मुझे पता है ये फाइट से हमें क्या देखने को मिलता है। क्या सोल यहाँ पे ये फाइट अगर ले जाती है, ये चिकन डिनर उनके लिए कोई नहीं रोक सकता। पर टीम कैसो के तीनों प्लेयर्स एक साथ घूम रहे हैं। सोल स्प्लिट ना करे, पुश करे तो चारों एक साथ करे एंड एक इजी स्क्वाड रैप और एक बहुत ही बेहतरीन शानदार चिकन डिनर हो सकता है। क्योंकि मुझे इस सिचुएशन में लग रहा है सारे प्लेयर्स बाहर की तरफ स्प्रेड आउट है, सबको कंपाउंड के अंदर आना होगा। सो आई गेस इस सिचुएशन में इस जो भी टीम कैसो सोल में फाइट जीतता है उनके पास एडवांटेज आएगा। मीनवाइल क्लच गॉड पीछे से आके आयला को नॉक ऑफ करते हुए एंड यहाँ पे टीम कैसो के मार्को और एक्सेल घबरा रहे हैं। घबराने की बात है, सामने है टीम सोल। टीम कैसो का मिस्टेक वहां पे ARW के ऊबर को नॉक करते हुए टीम AR यहाँ पे आउट होते हुए हम आ चुके हैं टॉप 4 में। मिस्टेक बात के ले चुके हैं क्लच गॉड आते हुए 1v3 करते हुए एंड यहाँ पे क्या बेहतरीन प्ले हमें देखने को मिला क्लच गॉड की तरफ से। एंड वहां पे क्लच गॉड शायद नॉक हो जाएगा क्योंकि उनको जोन के अंदर भागना है। क्लच गॉड यहाँ पे नॉक हो चुके हैं प्ले जोन से। C9 के पायरा वहां पे प्रॉब्लम क्रिएट करे। यहाँ पे वाइपर नॉक्ड है, मॉर्टल काफी लो ऑन हेल्थ है। रेगल्टॉस अकेले अपनी टीम के लिए बचा। ये गेम मुझे थोड़ा चेंज होते हुए दिख रही है। क्लच गॉड वहां पे फिनिश होते हुए टीम कैसो के मिस्टेक काफी अच्छे पोजीशन में। C9 के पायरा सर्वाइव करे हैं। रेगल्टॉस ने वहां पे फिनिश ऑफ किया। अब इट्स अ 1v1 सिचुएशन। मॉर्टल बार हील बैटल करना चाह रहे हैं। रेगल्टॉस यहाँ पे 10 HP मूव इन करे मिस्टेक पे, पर रेगल्टॉस भी यहाँ पे नॉक होते हुए एंड मिस्टेक यहाँ पे इट्स अ 1v1 सिचुएशन। यूनिक ओल्ड बॉय यहाँ पे हील बैटल कर रहे हैं एंड वहां पे सोल हील बैटल कर रहा है, मॉर्टल हील बैटल कर रहे हैं एंड टीम कैसो के प्लेयर भी यहाँ पे हील बैटल करते हुए एंड यहाँ पे गेम खत्म हुआ। मुझे नहीं पता कौन जीता है एंड यहाँ पे Soul coming up with a chuck that chicken dinner in the third game of day 1 and this is what we wanted। उनके चेहरे में खुशी देखे वहां है माथुर, रेगल्टॉस, वाइपर और क्लच गॉड कमिंग अप विद एन अमेजिंग चिकन डिनर। क्या बेहतरीन हील बैटल एंड ये खुशी, ये कॉन्फिडेंस देखे इनकी आंखों में। ये इनको पता कितना मोटिवेट करेगा डे 1 के तीसरे गेम में। वन ऑफ द मोस्ट डिफिकल्ट गेम्स